أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام علیکم ایوری ون. اتنے دنوں کے بعد اب دوبارہ اس میں آ رہے ہیں, اپنے سیشن سٹارٹ کر رہے ہیں. عجیب سی خوشی بھی ہو رہی ہے اور عجیب سا بھی لگ رہا ہے کہ آپ لوگ کیسا محسوس کر رہے ہوں گے. پہلے بتائیے آپ لوگ, آج سیٹرڈے کا دن ہے, کھانا شانا کھا کے بیٹھے ہوئے ہیں یا بھوکے بیٹھے ہوئے ہیں؟ میں تو کھانا نہیں کھایا, میں تو بس چائے لے کے بیٹھا ہوں, چائے پیوں گا. اور کیونکہ کھانا کھایا تو پھر نیند آئے گی. بس حیدرآباد والے جو ہمارے گروپ, ہمارے 6 شہروں میں ہیں نا, تو بس حیدرآباد والوں سے میری ملاقات نہیں ہوئی ہے. بس اتنا وہ کرتا ہوں نا کہ جسے موقع ملے سب سے پہلے حیدرآباد جا کے ان سے ملنا ہے. ہم نے ان سے بالکل ہماری ہیلو ہائی نہیں ہوئی. ہم میں اور اشتیاق جا رہے تھے, ہم لوگ تو ایئرپورٹ سے واپس آ گئے, باقی ٹیم گئی ہوئی تھی بیچارے آگے وہ کرونا کی وجہ سے. ٹھیک, تو ان سے اسپیشل وہ ہمارے لاڈلے بچے ہوں گے حیدرآباد والے. بچے تو نہیں, میرے سے بڑے بھی ہو سکتے ہیں اس میں. چلیں, اینی وے آج ہم اسٹارٹ کر رہے ہیں اپنی پوسٹ سیشن ایم سی کیوز. ٹھیک ہے, آپ کو نا اس طرح سے یہ آپ لوگ ذرا نکالیے اپنا بنڈل. اس طرح سے آپ کو جو سیٹ ملا ہوگا اس کے اندر ایک پورا ایک سیٹ ہے, پورا ایم سی کیوز کا. دو سیٹ ہوں گے, ایک ہے پری سیشن ایم سی کیوز کا اور دوسرا ہے پوسٹ سیشن ایم سی کیوز کا. ٹھیک, اور اس کو جب آپ کھولیں گے تو کورنگ پیج چھوڑ کے اس کے بعد اس طرح سے پوری لسٹ بنی ہوگی جس میں یہ سارے نام لکھے ہوئے ہیں اس طرح سے. تو اس سیکوینس سے ہم جا رہے ہیں. تو آج اس میں پہلا نمبر ای این ٹی کا ہے. ٹھیک, تو آج ہم ای این ٹی کے پوسٹ سیشن کریں گے. ٹھیک, اچھا دوسرا ایک بات بتائیے پلیز, ایمانداری سے بتانا ہے آپ نے. یہ جو آپ کو اسائنمنٹ دی گئی تھی ایک نئے ٹیمپلیٹ میں نا, اشتیاق نے آپ کو بھیجا ہوگا, وہ ہے گوگل فارمز میں, اس کو اٹیمپٹ کرنا تھا. ٹھیک, وہ اٹیمپٹ کر لیجیے گا, اس کے بعد سے پھر ہم ڈسکشن اسٹارٹ کرتے ہیں. اٹیمپٹ نہیں کریں گے تو مزہ نہیں آئے گا آپ کو. چلو, آپ لوگ ریڈی ہیں؟ سب ریڈی ہیں؟ ٹھیک, چلیں پھر ہم بسم اللہ کرتے ہیں پہلے کوشچن سے. آپ اپنا وہ اٹھائیے, اس میں جو پہلا کوشچن ہے اس پہ آئیے. میں پڑھ کے بھی سناتا رہتا ہوں تاکہ ہم ایک ساتھ میں آئیں اس کو کر سکیں. ٹھیک, سو ای این ٹی کوشچن نمبر 1 ایم سی کیو. 45 years old chronic betel nut eater presents with difficulty in opening his mouth since 6 months. The oral mucosa is thick, dull and white all over. What is the most likely diagnosis? Okay, isme jo Karachi wale hai na wo un to mere khayal 100% isko theek karenge. باقی پشاور والے تو شاید مشکل سے اس کو سمجھ بھی پائیں کہ کیا چیز ہے. وہاں بیٹل نٹ نہیں ہوتی نا, پشاور میں نسوار چلتی ہے. بیٹل نٹ جو ہے, بیٹل نٹ از وہ چھالیا. صحیح, چھالیا کا جو کرونک یوز ہوتا ہے اس کی سائڈ افیکٹ کے بارے میں کوشچن ہے. چھالے جو کھاتے ہیں اسے کینسر بھی ہوتا ہے, اور ایک اور چیز ہوتی ہے جو ماؤتھ, اس میں ماؤتھ کھلتا نہیں ہے, چھوٹا ہو جاتا ہے ماؤتھ, اور وائٹ لیئر, پورا ماؤتھ وائٹ اور فائبروٹک ہو جاتا ہے. ٹھیک, اس کے بارے میں سوال ہے. تو پوچھا یہ گیا واٹ از دا موسٹ لائکلی ڈائگنوسس. سو دس کوسچن از اباؤٹ ڈائگنوسس, کیا ڈائگنوسس ہے آپ کا. ٹھیک, آپشنس پہ آتے ہیں. نمبر 1 لیوکوپلیکیا, نمبر 2 میوکوزل ایٹروفی, 3rd سی oral thrush, D scleroderma, E submucous fibrosis. نہیں, کراچی والے تو چھلانگے مار رہے ہوں گے, ان کا تو کریکٹ ہی ہے. صحیح, باقیوں کے بھی لیے ہے. سوچیے اس جو پانچوں آپشنز ہیں نا, یہ ہو سکتی ہیں, دے آل وائٹ پیچز دا ماؤتھ. تو یہ جو کوشچنس کی ٹائپ جو اس میں ہوتی ہے اس کو کہتے ہیں سنگل بیسٹ آنسر. More than one can be right. Lekin given the scenario, which one is the most appropriate one? Okay, the best answer. تو یہ والے questions ہوتے ہیں. اس میں اکثر لوگ بحث کرنا شروع کر دیتے ہیں کہ اس میں تو کریکٹ آپشن ہے ہی نہیں. بھائی یہ جو اس طرح کے جو کوشچن ہوتے ہیں اس میں بیسٹ دیکھا جاتا ہے, کریکٹ نہیں دیکھا جاتا. سمجھ رہے ہیں, یہ غلطی مت کیجیے گا. میں نے اکثر ہم سے لوگ بحث کرتے ہیں کہ یہ اس میں کریکٹ آئیڈیل آپشن نہیں ہے, کتابیں لے کے آ جاتے ہیں ریفرنس کے طور پہ, نہیں یہ نہیں چاہیے.
जो भी पांच ऑप्शंस हैं उसमें से अप्रोप्रिएट चूज करना है, इसको कहते हैं सिंगल बेस्ट आंसर। 1, 2, 3, 4, 5 में भी करेक्ट, ठीक है। सो लेट मी शो यू सम पिक्चर्स ऑफ दीज फोर इंपॉर्टेंट कंडीशंस। ठीक, जो स्क्रीन पे आपको जो नजर आ रही हैं चार तस्वीरें हैं, ठीक। अब लेफ्ट टॉप पे जाइए, ठीक। लेफ्ट टॉप पे जो पिक्चर है, दिस इज पिक्चर ऑफ इनसाइड ऑफ द माउथ, देयर वाइट लाइंस, अगर आप उसमें गौर से देखिए, ठीक। ये कंडीशन ल्यूकोप्लेकिया कहती है, इसको ल्यूकोप्लेकिया कहते हैं इसमें, ठीक। अगर इसको वाइट लाइंस को आप टंग डिप्रेसर या किसी चीज़ टच करें हटा नहीं सकते, बाकी म्यूकोसा ठीक है, इसको कहते हैं ल्यूकोप्लेकिया। राइट बॉटम पे नीचे आ जाइए, वहाँ पे फाइब्रोसिस होती है, लेकिन वो पूरी बॉडी की होती है, सिस्टमिक स्क्लेरोसिस इसको कहते हैं, ठीक। इसमें माउथ श्रंकन हो जाता है, छोटा होता है, झुर्रियाँ नजर आती हैं, ठीक। ये सारी बॉडी होती है, इसमें म्यूकस मेम्ब्रेन पे इतना असर नहीं पड़ता, सारे कनेक्टिव टिश्यू स्टिफ होती हैं, उंगलियाँ, नोज, माउथ, इसोफेगस सारे स्टिफ हो जाते हैं, ठीक। सिस्टमिक डिजीज। जो राइट साइड पे बॉटम पे है ना, आपको नजर आ रहा होगा ये वाइट वाइट पैचेस हैं, सॉफ्ट फ्लफी से, ठीक। और अगर आप उसको टंग डिप्रेसर से टच करेंगे तो आप उसको हटा भी सकते हैं, ठीक है, रिमूवेबल है। ये होती है ओरल कैंडिडाइसिस या ओरल थ्रश, तो ये इसकी निशानी है। ओरल थ्रश आती है आफ्टर यूज ऑफ एंटीबायोटिक्स, आफ्टर यूज ऑफ स्टेरॉइड्स और इम्यूनोसप्रेस्ड पेशेंट्स, उसमें ही आते हैं, ठीक। यूवुला पे भी पैचेस हैं। जो राइट टॉप पे है ना, वो है हमारी जो डायग्नोसिस है, सब म्यूकस फाइब्रोसिस, विच इज डिफ्यूज्ड फाइब्रोसिस बीनीथ द म्यूकोसा, ठीक। और वो बिल्कुल माउथ भी नहीं खुलता, बहुत छोटा। मेरे एक पेशेंट था कराची में, व्हेन आई वाज प्रैक्टिसिंग देयर, तो उस बेचारे का माउथ इतना छोटा सा रह गया था, पान खाता था बहुत, छालिया, तो बेचारे को चम्मच से खाना पड़ता था, मुंह खोल भी नहीं सकता था, बड़ी मुश्किल से। फिर ये जैसे काफ़ी डिस्टर्बिंग कंडीशन होती है जब ये बहुत लेट स्टेज में हो, ठीक। सो नाउ आई थिंक चीज़ें आपके लिए क्लियर हो रही हैं, ऐसा ऐसा क्लियर ना हो ना तो चैट बॉक्स नीचे चल रहा है उसमें दे दिया। जो अब ये जो नीचे ना चैट बॉक्स भी है, जो आप वीडियो देख रहे हैं, ये चैट बॉक्स में अपने क्वेश्चन लिख दिया करें, तो साथ साथ वो आंसर भी मिलते रहेंगे आपको, ठीक। सो ये क्लियर हुआ, सो लेट्स कम टू द नेक्स्ट क्वेश्चन। अच्छा हाँ, एक चीज़ याद आई क्वेश्चन से, आपको ना डीवीडीज दी गई हैं, ठीक। बहुत से लोगों ने डीवीडीज खोली भी नहीं है, पता नहीं क्या सोच के नहीं खोल रहे हैं, कि नाच गाने वाली वीडियोज़ हैं, पश्तो फिल्में मैंने इनको दी हैं, ऐसा कुछ नहीं है भाई। देर आर लेक्चर वीडियोज़, उसमें मेरे भी हैं, दूसरों के पूरे पूरे लेक्चर हैं, 6-6 आवर्स के। देर आर वीडियोज़ ऑफ प्रोसीजर्स ऑफ क्लिनिकल एग्जामिनेशन, कम्युनिकेशन स्किल्स, जनरल इन्फॉर्मेशन, वो इतनी ज़्यादा वीडियोज़ हैं, आप सिर्फ देखना शुरू करें, आपका खुद इंटरेस्ट उसमें आता है, ठीक। जो आज के ENT के बहुत से टर्म्स यूज होंगे, बहुत से क्लिनिकल साइंस हैं, बहुत से प्रोसीजर्स होंगे, वो सब की वीडियोज़ उसमें मौजूद है। कोशिश हमने की जो टर्म हम यूज़ करें उसकी एक वीडियो मौजूद हो, छोटी छोटी 5 मिनट, 6 मिनट, 2 मिनट, 3 मिनट की वीडियोज़ हैं, ठीक है, वो ज़रूर देखें, प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है, ज़रूर देखें। तो क्वेश्चन नंबर 2, ठीक, अगर क्लियर है ना आगे चलें, हाँ ठीक है, चले। क्लियर ना हो ना तो चैट बॉक्स में आप लिख दीजिएगा उसमें। सो क्वेश्चन नंबर 2 इज अ 9 years old बॉय प्रेजेंट्स टू योर क्लिनिक विद फीवर, थ्रोट पेन, ड्रूलिंग एंड रेस्टलेसनेस। ड्रूलिंग ऑफ सलाइवा मींस उसकी सलाइवा बाहर बह रही है। देयर इज एन ऑडिबल हस्की इंस्पिरेटरी साउंड, ये बड़े चालाकी कर रहे हैं, इंस्टेड ऑफ सेइंग स्ट्राइडर वो कह रहे हैं ऑडिबल हस्की इंस्पिरेटरी साउंड। इंस्पिरेटरी साउंड इज स्ट्राइडर, जो एक्सपायरेटरी होती है वो वीज होती है, ठीक। हाउ वुड यू मैनेज दिस पेशेंट, समझे। अच्छा ये जो क्वेश्चंस है इस तरह का, कि थोड़ी सी इंफॉर्मेशन दी है, मैनेजमेंट पूछी है, ये MCQs के लेवल में ना, ये हायर लेवल MCQ होता है, जिसको C3 कहते हैं। जिस डॉक्टर को इसका डायग्नोसिस पता है वही मैनेज कर सकता है, जिसको डायग्नोसिस नहीं पता, सॉरी मतलब पानी पी लो, आप लोग भी पिए ना, मेरी तरफ ना देखें, और मैं जो मैं तो बेचारा कैमरे के सामने बैठा हूँ, जो करूँगा आप देखेंगे, वैसे मैं चाय भी मैंने रखी। सो मैं ये कहना चाह रहा था कि ये C3 लेवल के होते हैं, हाई लेवल के, जिसको नहीं पता तो वो आंसर कर नहीं सकता, ठीक। So let's see the options. Management of this patient is examine throat
फॉर अ मेम्ब्रेन, मे बी डिफ्थेरिया की मेम्ब्रेन हो. इंसर्ट ओरल एयरवे, एक छोटी सी जो ओरल एयरवे होती है वो डाली जाए. आईवी कॉर्टिकोस्टेरॉइड या हाइड्रोकॉर्टिसोन, ठीक है, रेफर कर दें फॉर एडमिशन. या इसका सल्बुटामोल नेबुलाइजर, जो वेंटोलिन नेबुलाइजर रहते हैं वो करें इसमें. ठीक, आप लोगों ने क्या ट्रिक किया हुआ? हाँ नहीं नहीं बता रहे, कुछ नहीं होता वो, आप जब एमसीक्यूज हम देखेंगे ना आपने क्या टिक किया हुआ है. ठीक, सो दिस इज अ केस ऑफ एपिग्लोटाइटिस. एपिग्लोटाइटिस के बारे में जो ENT का लेक्चर है ना उसमें तफसील से डिस्कस किया, हाउ टू मैनेज, क्या करना है हमने. ठीक, वो जरूर लेक्चर वीडियो जरूर देखिएगा ENT वाली, उसमें ये तफसील से वहाँ आंसर आपको मिल जाएगा. जिन्होंने वीडियो देखी है ना उनके लिए तो हलवा है. सो करना क्या है, रेफर फॉर एडमिशन. सही, जस्ट टू लेट यू नो, जो एपिग्लोटाइटिस होता है ना उसकी मैनेजमेंट इतनी आसान है कि आपने उसको रेफर करना है, ना तो एग्जामिन करना है, ना टच करना है, ना टेम्परेचर देखना है, ठीक है, ना शरबत देना है, ना गोली देनी है, नेबुलाइज करना है, कुछ भी नहीं करना. मैं तो अक्सर अपने लेक्चर में कहता हूँ, अगर आपकी शक्ल डरावनी है ना तो देखे भी ना उसकी तरफ, बच्चे को रुलाना नहीं है, अदरवाइज द चाइल्ड विल गो इनटू लैरिंगोस्पैज्म और वो डेथ हो सकती है. इसको रेफर करते हैं टू हॉस्पिटल वेयर एनेस्थीसिया ENT फैसिलिटीज आर अवेलेबल. वो इंटूबेशन की तैयारी के साथ बैठे होते हैं, ट्रेक्योस्टोमी की तैयारी के साथ, देन दे गिव इंजेक्शन और जो कुछ करना होता है. ठीक, इतनी खतरनाक होती है. थैंक्स टू वैक्सीनेशन, जो हीमोफिलस इन्फ्लुएंजा वैक्सीन है ना उसकी वजह से बहुत ही कम हो गया जो मिलता है, देखने को भी नहीं मिलता ये हमें एपिग्लोटाइटिस. क्वेश्चन नंबर 3. ठीक, अ 3-year-old विद फाउल स्मेलिंग ब्लडी डिस्चार्ज फ्रॉम राइट नॉस्ट्रिल सिंस 3 weeks. अ 3-year-old बॉय होगा विथ फाउल स्मेलिंग ब्लडी डिस्चार्ज. ठीक, फाउल स्मेलिंग याद है, फाउल स्मेलिंग बदबूदार, ब्लडी डिस्चार्ज, थोड़ा सा ब्लड स्ट्रीक्स भी हैं फ्रॉम राइट नॉस्ट्रल, सो इट इज यूनिलैटरल. तो ENT के लेक्चर में इस खास इस चीज़ पे एम्फसाइज किया गया है कि इम्पोर्टेंस ऑफ यूनिलैटरल नेजल सिम्टम्स, या उसकी ऑब्स्ट्रक्शन होती है या डिस्चार्ज होता है. ठीक, जो एलर्जीज होती हैं, वायरल इन्फेक्शन होते हैं, ये आमतौर पर बायलैटरल होते हैं. यूनिलैटरल में फिर आपको फॉरेन बॉडी, डेविएटेड सेप्टम, पॉलिप, ट्यूमर, ये वाली चीज़ें सोचनी पड़ती. ठीक, सो ये क्वेश्चन में एक छोटा सा बच्चा है जिसकी एक साइड से फाउल स्मेलिंग नेजल डिस्चार्ज है. ठीक, देखते हैं ऑप्शंस क्या हैं. एडिनोइडल हाइपरट्रॉफी, बी एट्रोफिक राइनाइटस, सी फॉरेन बॉडी इन नोज, डी फंगल साइनोसाइटिस, ई राइट नेजल पॉलिप. इसमें से कौन से ऑप्शन सही हो सकते हैं, लेकिन इस 3 years के एज पे क्या करेक्ट है? हाँ बताओ, क्या ना बताओ, फहद मुस्तफ़ा की तरह. ऐसे मेरे नाम ही आप लोग फहद मुस्तफ़ा रखते हैं. हाँ सोच रहे हो, देख रहे हो, गुजरा वाले वाले डॉक्टर तो सही हंस रहे होंगे ना. और डॉक्टर साहब आपकी बैठना ज़रूरी नहीं है, आप लेटना चाहते हैं लेट के भी लेक्चर ले सकते हैं. सॉरी, ऑनलाइन का फ़ायदा ही यही है ना. अरे वो ख़वातीन को चेक करें, ख़वातीन काम भी कर रही हैं, ऊपर से लेक्चर भी देख रही हैं, बच्चों को भी ख्याल रख रही हैं. करें करें, सब जायज़ है. ऑनलाइन में यही तो फ़ायदा है ना, कन्वीनियंट काम करें, रिलैक्स काम करें. हम तो अब लेक्चर में भी यही कहते हैं, सारी उम्र रो रो के पढ़ा है, अब कुछ हंस के भी पढ़ लें, इन्जॉय करें. ठीक, सो द करेक्ट आंसर फॉर दिस MCQ which says a foul smelly nasal discharge which is bloody in a 3-year-old child is foreign body. ठीक, हमेशा सोचिएगा इसमें.